अस्सलामुअलैकुम एंड हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। भाई यहाँ पर तो रात को जो बर्फ़बारी पड़ी तो कुछ ना पूछें। इस दफ़ा तो इतनी बर्फ़ पड़ी है कि बस क्या बताऊँ आपको। पिछले चंद सालों में तो ऐसा होता था कि इधर से बर्फ़ पड़ी और 2-3 दिनों में टेम्परेचर जो है वो प्लस में गया और बर्फ़ वहीं पिघल गई। लेकिन इस दफ़ा तो बर्फ़ पड़ी है और ऐसी पड़ी है कि टेम्परेचर का प्लस में जाने का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं है। और बर्फ़ के पहाड़ जो हैं वो जमते जा रहे हैं और बनते जा रहे हैं। साइडों पे जगह जो है वो नहीं बची कि आप जो ड्राइववे से और अपने साइड वॉक से जो बर्फ़ हटा रहे हैं उसको रखें कहाँ पर। और आपको जो पहाड़ हैं बर्फ़ के हर घर के बाहर जो बने हुए हैं वो आपको नज़र आ रहे होंगे। आज रात टेम्परेचर जो है वो -17 तक नीचे चला जाएगा और विंड चिल के साथ तो मिनिमम -25 तक होगा। इस वक्त टेम्परेचर है -10, लेकिन विंड चिल के साथ टेम्परेचर जो है वो -16 तक है। अभी मैंने ग्लव नहीं पहना और बग़ैर टोपी के और नाक और कान को ढके बग़ैर देर तक बाहर रहना ज़रा मुश्किल है। मैंने सोचा कि जल्दी से छोटा सा एक व्लॉग बना लूँ, आपको बर्फ़ दिखा दें। वैसे बर्फ़ देखने में कितनी अच्छी लगती है, लेकिन उसके साथ साथ जब इसकी सफाई करनी पड़ती है तो आपका लक दौरा हो जाता है। हाँ, एक अच्छी बात यह है कि जनवरी, फरवरी और तकरीबन मार्च में आपको जिम जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज सुबह 1.5 घंटे में जो मैंने एक्सरसाइज की है वो तो समझें कि जो डेली मेरा कोटा होता है उसका दुगना जो है वो पूरा हो गया है। तो हवा बहुत तेज़ चल रही है और मैं गाड़ी में अभी बैठूँगा, बाहर जाना है। Hi, can I get 3 fish fillets? 3 fish fillets? Yes, Just the sandwiches? just sandwiches. Anything else? And 2 small iced coffee. Anything else? One is with extra sweetener. Okay. And 1 small, or actually medium Coke, please. The medium Coke? Okay. Yes. Anything else? That's it. All right. $22.78 first window, please. Thank you. Thank you. Have a good one. You too. Here you go. Thank you. Can I get you to go to number 1 for me? We're waiting on filet. Okay, thank you. So to wait at number 1. The fish sandwiches are not ready yet, so just wait. बहुत सर्दी है आज तो बाहर। अभी मैं बाहर जब फिल्म बना रहा था तो इस हाथ से मैंने अपना ट्राइपॉड पकड़ा हुआ था और बिल्कुल हाथ जो है ना वो जम गए। तो गाड़ी में आके थोड़ा सा हीटर तेज़ ऑन किया, उसके बाद ही थोड़ा सा ठीक हुए।
ओके जी, फूड आ गया है और अब घर को चलते हैं।